दोस्तों, लर्न नॉलेज एंड टीच चैनल पर आपको वेलकम करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि वॉशिंग मशीन जीई किस तरह अपना फंक्शन करती है और किस तरह हम लोड साइज़ को सिलेक्ट करते हैं, टेम्परेचर को सिलेक्ट करते हैं और टाइमर की मदद से किस तरह फंक्शन को हैंडल किया जाता है। तो लास्ट टाइम हमने वीडियो में देखा था कि किसी भी वॉशिंग मशीन में सबसे पहले हमें लोड की कैपेसिटी को डिसाइड करना होता है कि हमारे पास लोड कैपेसिटी स्मॉल है, लार्ज है या सुपर है। यानी कि वॉशिंग मशीन में डालने वाले कपड़े थोड़े हैं, ज़्यादा हैं या बहुत ज़्यादा हैं। तो इस चीज़ के लिए सबसे पहले हमें इस टब के अंदर रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो पानी की होती हैं। उसके बाद पानी के टेम्परेचर की होती हैं कि पानी हमें ठंडा चाहिए, गर्म चाहिए या नीम गर्म चाहिए। और उसके बाद हमारे वॉश साइकिल होते हैं कि हमें किस किस्म की वॉश साइकिल चाहिए। हमारे कपड़े साइली हैं या साइली नहीं हैं या रफ़ हैं। तो सबसे पहले लास्ट वीडियो में तो हमने इसके एक्सटर्नली जो व्यू था उसको देखा है। तो आज हम इसके सबसे पहले आप देखें कि इसको हम स्मॉल पे सेलेक्ट किया हुआ है, टेम्परेचर हमने वार्म कोल्ड रखा हुआ है और हमने इसको हैवी वॉश पे डाल दिया है। तो हैवी वॉश पर डालते ही जिस वक्त हम इस पुल को पुल करते हैं नाब को, तो उसके बाद इसके अंदर पानी स्टार्ट हो जाएगा। तो पानी स्टार्ट कैसे होगा? इस टाइमर से कमांड जाती है प्रेशर स्विच पे। प्रेशर स्विच में जो है वो इंटरनली हम इसको पढ़ेंगे, तो फिर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह। अभी फ़िल वक्त मैं इसको पुल करता हूँ। ये नाप को जैसे ही पुल किया है आप देख सकते हैं कि पानी आने लग गया है। ये इसकी हमारे पास हॉट वाटर लाइन है जिसको हमने रेड कलर से इंडिकेट किया हुआ है, और ये हमारे पास ब्लैक कलर की कोल्ड वाटर लाइन है। ये हमारी सप्लाई की हुई आउटलेट पे। और हमें फ्रंट पैनल खोलने के लिए ये आप देख सकते हैं कि इसके पीछे ये स्क्रू लगे हुए हैं, ठीक है। ये सेल्फ स्क्रू हैं, तो इनको हमने सबसे पहले खोल देना है। तो जैसे ही हमने इसको खोला है तो ये इसका बैक पैनल है। बैक पैनल को खोलने का तरीकाकार ये है कि इसको थोड़ा सा मूव करना है और इसको निकाल देना है। ये इसके कट्स बने हुए हैं, वापस डालने के लिए भी जो है वो डाल के थोड़ा सा मूव करना है। तो दोस्तों, ये है प्रेशर स्विच। तो अभी मैं इसे प्रेशर स्विच निकाल के आपको प्रेशर स्विच के मतलब बताता हूँ कि इसके पॉइंट्स कौन कौन से हैं, पॉइंट्स के नाम क्या हैं और ये कैसे काम करते हैं। तो दोस्तों, ये अभी हमने प्रेशर स्विच इसका निकाल लिया है। ये पाइप है जो कि ड्रम के साथ लगा हुआ होता है ताकि ड्रम में पानी के लेवल की वजह से जो प्रेशर बनता है ये प्रेशर स्विच को जो है वो ऑन और ऑफ़ करवा सके। अभी ये हमारा प्रेशर स्विच है। इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि 3 टर्मिनल्स बने हुए हैं। ये 1, 2 और ये 3। ये इसका कॉमन टर्मिनल होता है। ये नॉर्मली ओपन और ये नॉर्मली क्लोज टर्मिनल है। तो ये काम कैसे करता है, यानी कि जिस वक्त, और ये इसके पीछे जो है ये हमारे इसको पाइप लगाने की जगह है जहाँ से ये एयर प्रेशर बनाएगी अपना। जैसे ही इसमें प्रेशर पूरा होता है तो ये इसके नॉर्मली ओपन पॉइंट को क्लोज़ करा देता है। तो ये भी इसका मैं आपको प्रैक्टिकली एक बार सेपरेट करके बताता हूँ और फिर मशीन के ऊपर बताता हूँ कि ये किस तरह होगा। सबसे पहले हमने इस ट्यूब को चेक करना है कि ये ट्यूब कहीं से लीक तो नहीं है। ट्यूब लीक नहीं है तो हमने इसकी ये जो जगह बनी हुई है इसके ऊपर इस ट्यूब को फिट कर देना है। ये ट्यूब इसके अंदर फिट हो गई है और ये इसके 3 टर्मिनल हैं, ठीक है। अभी हम मीटर की मदद से
चेक करते हैं कि इसके पॉइंट कौन से कॉमन हैं, कौन से नॉर्मली ओपन है, कौन सा क्लोज़ है, किस वक्त कौन सा ओपन और किस वक्त कौन सा क्लोज़ होगा। आप देख सकते हैं कि हमने मीटर को जो है वो कंटिन्यूटी पे सेलेक्ट किया है। सबसे पहले हम देखेंगे कि ये चलता है या नहीं चलता, तो ये बीप कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हमारा मीटर ठीक काम कर रहा है। तो अभी ये आप देखेंगे कि ये हम एक पॉइंट के साथ लगाएंगे, ये इसका नॉर्मली ओपन है, ये इसका नॉर्मली क्लोज पॉइंट है। अभी हमारा मीटर बीप भी कर रहा है, ये नॉर्मली ओपन पॉइंट है। और जैसे ही इस पाइप को मैं मुंह की मदद से एयर भरूँगा तो आप चेक करेंगे कि जो ये नॉर्मली ओपन पॉइंट है ये नॉर्मली क्लोज़ हो जाएगा। और आपको जैसे ही प्रेशर पूरा होगा एक टिक की आवाज़ आएगी। तो जिस वक्त हम एयर को रिलीज़ करते हैं तो ये नॉर्मली ओपन पॉइंट जो है वो क्लोज़ पॉइंट जो है वो ओपन हो जाता है, और दोबारा जिस वक्त इसमें एयर भरते हैं तो ये नॉर्मली ओपन पॉइंट जो है वो क्लोज़ हो जाता है। ये आपके पास आ गया नॉर्मली कॉमन पॉइंट। ये कलर इस्तेमाल हो रहा है नॉर्मली ओपन के लिए और ये नॉर्मली क्लोज़ के लिए। जिस वक्त हम टाइमर से जो सप्लाई आ रही है वो उसको जिस वक्त हम नाब को पुल करते हैं तो उस वक्त हमारी ये एक कॉमन पॉइंट और ये नॉर्मली क्लोज़ इस्तेमाल होता है, जिसकी मदद से फिलिंग स्टार्ट हो जाती है। और जैसे ही उसके अंदर प्रेशर पूरा होगा फिर ये दो पॉइंट इस्तेमाल होते हैं, इससे मोटर को सप्लाई चली जाती है, मोटर चल पड़ती है और पानी स्टॉप हो जाता है। तो इसका भी हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। ये हमारी वॉशिंग मशीन है और ये हमारा लगा हुआ है प्रेशर स्विच, जिसकी मदद से हम लोड की कैपेसिटी को सिलेक्ट करते हैं। अभी हम जाते हैं डाउनवर्ड। ये वो पाइप है जिसका दूसरा सिरा है जो इधर लगा हुआ होता है ड्रम के साथ, ड्रम के प्रेशर को चेक करने के लिए। अभी मैं इसको लोड संभाल पे है, यानी कि संभाल लोड है। जैसे ही टाइमर इसको फंक्शन भेजता है नॉर्मली ओपन, नॉर्मली क्लोज पॉइंट और कॉमन पॉइंट की मदद से इस ड्रम में फिलिंग स्टार्ट हो जाती है। अभी ये आप देख सकते हैं कि फिलिंग स्टार्ट हो गई है। अभी इसमें फिलिंग होगी और ये आप देख सकते हैं कि ड्रम के अंदर फिलिंग होना शुरू हो गई है। ये आप देख सकते हैं कि फिलिंग स्टार्ट हो रही है और जैसे ही इस पानी का लेवल बराबर होगा तो ये प्रेशर स्विच जो है उसको ऑफ़ करवा देगा। ये जो प्रेशर स्विच लगा हुआ है ये बाहर से नज़र आ रहा है कि ये हमारे पास कॉमन पॉइंट है, इनमें से एक ओपन है और एक क्लोज़ है। तो अभी हम चेक करते हैं कि जो इस वक्त क्लोज़ होगा उसके ऊपर सप्लाई होगी। ये हमने वोल्टमीटर को वोल्टेज पे सेलेक्ट कर दिया है और अभी हम ये एक वायर को हमने कॉमन पे लगा दिया है और दूसरे को ये आप लोग देख सकते हैं कि वोल्टमीटर पे 119 वोल्ट शो हो रहे हैं और ये हमने लीड लगाई हुई हैं, एक कॉमन पर और एक नॉर्मली क्लोज पर। अभी इस वॉशिंग मशीन में फिलिंग हो रही है। ये मीटर पे आप अभी रीडिंग देख सकते हैं 0 है, क्योंकि अभी हमने वायर को चेंज करके नॉर्मली ओपन और कॉमन को इस्तेमाल किया है, यानी कि अभी फिलिंग हो रही है। जिस वक्त फिलिंग मुकम्मल हो जाएगी तो ये नॉर्मली ओपन वाले पॉइंट क्लोज़ हो जाएंगे और मोटर को सप्लाई चली जाएगी। ये आप देख सकते हैं कि फिलिंग हो रही है और जैसे ही ये फिलिंग कंप्लीट होगी पानी चलना बंद हो जाएगा, पानी रुक जाएगा, मशीन अपनी वर्किंग स्टार्ट करेगी। इससे ये साबित होगा कि जो नॉर्मली ओपन पॉइंट था वो क्लोज़ हो गया है और जब भी नॉर्मली ओपन पॉइंट क्लोज़ होता है तो उससे डायरेक्ट सप्लाई जो है वो मोटर को चली जाती है।
तो दोस्तों ये अभी इसमें पानी की सप्लाई बंद हो गई है, क्योंकि ये मैंने डोर ओपन किया हुआ है और इसके लिड लॉक की वजह से ये चल नहीं रही। जैसे ही मैं इस दरवाज़े को बंद करूँगा ये मोटर चल पड़ेगी। ये आप देख सकते हैं कि हमने मीटर को सिलेक्ट किया है वोल्ट में, और ये हमने उसको सेम उसी पॉइंट्स पर लगा दिया है जिन पॉइंट्स के थ्रू ये फिलिंग कर रहा था। लेकिन इधर अभी वोल्ट्स ज़ीरो हैं, और मैंने आपको कहा था कि जिस वक्त ये मोटर फिल हो जाती है तो प्रेशर स्विच की नॉर्मली क्लोज पॉइंट जो होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। तो अभी ये 2 पॉइंट्स हमारे ओपन हो चुके हैं। अभी हम इसको होल्ड पर ही रखेंगे और लीड्स को चेंज करके देखते हैं। ये लीड्स हमने चेंज कर ली हैं। अभी मैंने आपको कहा था कि जिस वक्त मोटर स्टार्ट हो जाती है, फिलिंग पूरी हो जाती है, तो सप्लाई इस प्रेशर स्विच के थ्रू मोटर पर जाती है। तो हमारा देख सकते हैं आपके 121 वोल्ट शो कर रहा है, क्योंकि हमारे पास जो मोटर लगी हुई है वो 120 की लगी हुई है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो इंशाल्लाह जो प्रेशर स्विच की है वो हर एक बंदा समझ गया होगा कि प्रेशर स्विच का बेसिकली वॉशिंग मशीन में काम होता है कि कितना पानी भरना है और कितने पानी के बाद जो है इस स्विच को ओपन या क्लोज़ करवाना है। तो इसमें हमारे पास 3 ऑप्शन होते हैं, स्मॉल, लार्ज और सुपर लार्ज। तो अभी ये हमारी मशीन चल रही है। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह इसके इनलेट्स वाल को पढ़ेंगे कि क्योंकि हमारे पास टेम्परेचर आता है तो पानी को किस तरह सिलेक्ट किया जाता है कि और इसके पीछे फंक्शन क्या होता है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। फ़ी अमान अल्लाह।